हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं अंकित अग्रवाल हूँ अग्रबंधु ज्ञान केंद्र से। आइए कंटिन्यू करते हैं अपना चैप्टर। प्रीवियस वीडियो में हमने अपना फर्स्ट चैप्टर चालू कर लिया था और उसमें हमने मैनेजमेंट का मीनिंग, इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी, इन सब का मीनिंग और कुछ फीचर हमने समझे थे। ठीक है ना। आइए, फीचर्स हमारे कंप्लीट नहीं हो पाए थे पहले, अब हम उनको कंप्लीट करते हैं। ठीक है ना। चलिए कंटिन्यू करते हैं। सिक्स्थ फीचर हम लोग लिखते हैं। पिछले वीडियो में हमने कौन कौन से फीचर समझे थे। एक तो गोल ओरिएंटेड, नंबर वन था गोल ओरिएंटेड। एक एक करके पहले देख लेते हैं। गोल ओरिएंटेड का मतलब क्या था कि मैनेजमेंट यूनाइट्स द डिफरेंट एक्शंस ऑफ डिफरेंट एम्प्लॉयज सो दैट ऑर्गेनाइजेशन गोल्स कैन बी अचीव्ड। ठीक है ना। और फीचर से भी पहले हमने मैनेजमेंट का मीनिंग समझा था। मैनेजमेंट का मीनिंग मैं आपको फिर से याद दिला देता हूँ। मैनेजमेंट मीन्स मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस टू गेट द थिंग्स डन, to achieve the organizational goals effectively and efficiently. Management is a process of getting things done to achieve the organizational goals effectively and efficiently. फिर हमने प्रोसेस, इफेक्टिवनेस और एफिशिएंट का मीनिंग अलग अलग समझा था। प्रोसेस का मतलब क्या था, मैनेजमेंट के फंक्शंस से था। इफेक्टिवनेस का मतलब क्या था, कंप्लीटिंग द टास्क ऑन टाइम, टाइम पे काम को कर देना। एफिशिएंट में हमने क्या सीखा था, काम को करेक्टनेस के साथ और विद मिनिमम कॉस्ट के साथ करना, वो था एफिशिएंसी। ठीक है ना। मैनेजमेंट का मीनिंग हो गया। फिर हमने फीचर देखे थे ये वाले, गोल ओरिएंटेड, इसके बाद था ऑल परवेसिव, यानी कि मैनेजमेंट सब जगह है। ऑल परवेसिव का मतलब होता है मैनेजमेंट एक्टिविटीज आर परफॉर्म्ड इन एवरी ऑर्गेनाइजेशन, वेदर इट इज इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सोशल ऑर्गेनाइजेशन, एंड आर परफॉर्म्ड एट ऑल लेवल्स ऑल्सो। ठीक है ना। टॉप, मिडिल, लोअर मैनेजमेंट, सब जगह मैनेजमेंट का काम होगा। थर्ड फंक्शन मैंने सीखा था कंटिन्यूस। मैनेजमेंट के फंक्शंस कंटिन्यूसली चलते रहेंगे जैसे ही बिजनेस एग्जिस्टेंस में आया, और जब तक बिजनेस एग्जिस्ट करेगा, ठीक है ना, तब तक मैनेजमेंट के फंक्शंस चलते रहेंगे। ठीक है ना। फोर्थ था ग्रुप एक्टिविटी। टारगेट तभी अचीव हो सकते हैं जब टीम वर्क होता है एम्प्लॉयज के बीच में और सबके बीच में, जितने भी इंडिविजुअल्स हैं। फिफ्थ हमने सीखा था डायनामिक। कि मैनेजमेंट चेंजेस इटसेल्फ अकॉर्डिंग टू द चेंजिंग एनवायरनमेंट ऑफ द बिजनेस। एनवायरनमेंट में क्या चेंज होता था, गवर्नमेंट की पॉलिसी चेंज हो रही है, कस्टमर्स का टेस्ट एंड फैशन चेंज हो रहा है, ठीक है ना, और लीगल एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है, टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, तो इन सब के अकॉर्डिंग अपने आप को ढालना, ये भी मैनेजमेंट का फीचर था, ये मैनेजमेंट का काम है। ठीक है ना। नेक्स्ट फीचर है इंटेंजिबल। इंटेंजिबल मैनेजमेंट जो है एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, इसको हम देख या टच नहीं कर सकते। मैनेजमेंट कैन नॉट बी सीन और टच्ड। मैनेजमेंट की प्रेजेंस की फीलिंग तब होती है जब टारगेट अचीव होते हुए नजर आते हैं। ठीक है ना। जैसे आपकी टाटा कंपनी है, टाटा ना केवल एक कंपनी है, इसकी बहुत सारे सब्सिडरी कंपनीज भी हैं। ठीक है ना। ये जो ताजमहल होटल है मुंबई में, ये जमशेदजी टाटा जो उसके फाउंडर थे, उन्होंने ही बनवाया था। ठीक है ना। इसके पीछे भी एक इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है कि अपने वो विदेशी दोस्त के साथ वो किसी होटल में जा रहे थे, तब वहाँ पे, तब तो हम अंग्रेज़ों की कॉलोनी थे, तब अंग्रेज़ों ने उनको अंदर घुसने से मना कर दिया था। कह दिया था कि ये बोर्ड पढ़ लीजिए, और बोर्ड पे क्या लगा हुआ था, डॉग्स एंड इंडियंस आर नॉट अलाउड। तो ये काफ़ी इंसल्टिंग लगा उन्हें, तो उन्होंने, उस अंग्रेज़ ने कहा कि आपका दोस्त तो होटल में जा सकता है लेकिन आप नहीं जा सकते। तो उन्होंने खुन्नस में आके वो इतना शानदार होटल बना दिया, और पहला होटल था वो इंडिया का जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी थी। ठीक है ना। ताज होटल, वही ताज होटल 2008 में जो आतंकवादी हमला हुआ था, उसी की बात मैं कर रहा हूँ। और
तमाम तरीके के इनके सॉफ्टवेयर हैं, टाटा घड़ी है, टाटा नमक है, टाटा की सिम भी आई थी डोकोमो करके, बहुत सारे टाटा के प्रोडक्ट्स हैं और 100 से ज़्यादा देशों में इनका बिजनेस है, मल्टीनेशनल कंपनी है, ठीक है ना। और बहुत ही कम कंपनियां होती हैं जो 100 साल से ज़्यादा तक टिक पाती हैं, बहुत ही कम कंपनी होती हैं, 1 या 2% कंपनी होती हैं, उनमें से एक ये टाटा है। और टाटा जो है अपना सोशल वेलफेयर का पर्पस भी वो फुलफिल करते हैं, ठीक है ना। टाटा इतने समय तक टिका हुआ है, सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन है, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। इंडियन रेलवे के बाद टाटा ही दूसरे नंबर किस मामले में दूसरे नंबर पे है? देखिए, इंडियन रेलवे दुनिया में नंबर 1 है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयज़ हैं, 10 लाख से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ हैं इंडियन रेलवे में। दुनिया की किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट कंपनी में इतने कर्मचारी किसी कंपनी में, किसी इंस्टीट्यूशन में नहीं है। 10 लाख से ज़्यादा कर्मचारी हैं इंडियन रेलवे के अंदर। सेकंड पर टाटा ही है, लगभग 3.5 लाख से ज़्यादा एम्प्लॉई हैं, 3.5 लाख से ज़्यादा एम्प्लॉई, ठीक है ना। तो इतने सारे लोगों को मैनेज करना, उन सब के बीच में सोचिए कोऑर्डिनेशन बिठाना, 3.5 लाख लोगों के बीच में इतने सारे इनके जो डाइवर्सिफाइड जो प्रोडक्ट्स या सर्विस हैं, ठीक है ना, उनको भी चलाना, मैनेज करना बहुत ही डिफ़िकल्ट काम है। लेकिन वो ये काम को कर रहे हैं और काम को अच्छा कर रहे हैं। ये कैसे पता चलता है? उनके प्रॉफिट से पता चलता है। प्रॉफिट उनके लगातार हाई होते जा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि यहाँ का मैनेजमेंट अच्छा है, ठीक है ना। तो मैनेजमेंट को हम देख तो नहीं सकते, मैनेजमेंट की प्रेजेंस कब फील हो रही है? जब वो ऑब्जेक्टिव, जब वो पर्पस पूरा होता है, नजर आ रहा है, ठीक है ना। इंटेंजिबल, आइए इसका मीनिंग और देख लेते हैं। ये देखिए, मैनेजमेंट्स प्रेजेंस इज फेल्ट व्हेन द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन आर अचीव्ड। मैनेजमेंट की प्रेजेंस का फील होती है जब ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाते हैं। एक्स्ट्रा सेंटेंस मैंने इसमें जानबूझ के नहीं लिखा है, वो तो आप लिख ही देंगे कि मैनेजमेंट कैन नॉट बी सीन और टच्ड। मैनेजमेंट को ना तो देख सकते हैं ना टच कर सकते हैं। इसकी प्रेजेंस फील होती है जब आपके टारगेट अचीव हो जाते हैं। टाटा के एग्जाम्पल में हमने देखा, ठीक है ना। नेक्स्ट फीचर ये है मल्टी डायमेंशनल। मल्टी डायमेंशनल, एक से ज़्यादा काम होते हैं। जैसे हमारे कंप्यूटर में, मोबाइल में एक से ज़्यादा एप्लीकेशन खुल सकती हैं, ऐसे ही मैनेजमेंट को केवल एक काम नहीं करना है, एक समय पे ही कई काम करना है, हमारे मोबाइल की तरह। जैसे हमारे मोबाइल में एक से ज़्यादा एप्लीकेशंस खुली हुई होती हैं, कंप्यूटर में एक से ज़्यादा विंडो खुली हुई हैं, ऐसी मैनेजर के सामने बहुत सारे काम है करने के लिए, ठीक है। मल्टी डायमेंशनल है, ठीक है। मल्टी डायमेंशनल कैसे है, देखिए समझते हैं। पहला है मैनेजमेंट ऑफ वर्क। मैनेजमेंट ऑफ वर्क, हर ऑर्गेनाइजेशन किसी ना किसी काम को करने के लिए एग्जिस्ट करती है। जैसे सपोज कोई हॉस्पिटल है, वो एग्जिस्ट क्यों करता है? क्योंकि वो मरीजों को देख रहे हैं। कोई ट्रेडिंग बिजनेस है, वो एग्जिस्ट क्यों करता है? क्योंकि वो गुड्स प्रोवाइड कर रहे हैं। या कोई और सर्विस सेक्टर है, वो सर्विस प्रोवाइड करते हैं। मैनेजमेंट का काम क्या है? मैनेजमेंट ऑफ वर्क का काम क्या है? मैनेजमेंट ऑफ वर्क का मतलब होता है कि मैनेजमेंट ये बताता है कि देखिए, जैसे हॉस्पिटल है तो पेशेंट को हमें इलाज करना है, ट्रेडिंग बिजनेस है तो गुड्स को खरीदना बेचना है। मैनेजमेंट ट्रांसलेट्स द वर्क, ट्रांसलेट्स दैट हाउ मच वर्क इज टू बी डन टू अचीव द टारगेट्स। मैनेजमेंट ये बताता है कि आपको कितना काम करना है कि आपके टारगेट अचीव हो जाए, ठीक है ना। जैसे आपको सेल करनी है तो कितनी सेल करनी है, ये काम मैनेजमेंट बताएगा, ठीक है ना। जैसे इस वाले इमेज हम देख रहे हैं, हम स्टडी कर रहे हैं, तो मैनेजमेंट का काम ये है कि इस हिसाब से स्टडी करना कि हमें एक दिन में कितने कितने टॉपिक्स हमें कवर करते रहने चाहिए कि अक्टूबर तक हमारा सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाए। तो ये काम मैनेजमेंट जिसके थ्रू हम करते हैं वो मैनेजमेंट है, क्योंकि आप प्लानिंग कर रहे हैं एक तरीके से कि किस दिन कौन कौन सा टॉपिक करना है, ठीक है ना। ये आपको भी करना चाहिए, आपको अपना टाइम टेबल बनाना चाहिए। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप अपना टाइम टेबल जरूर बनाएं, हर सब्जेक्ट का बनाएं, ठीक है ना। और हर सब्जेक्ट में कोशिश करें कुछ ना कुछ टाइम जरूर दें। अकाउंटेंसी में आपको ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत पड़ सकती है, बिजनेस स्टडीज़ में और इकोनॉमिक्स में।
इसमें आपको मिनिमम अगर क्वालिटी स्टडी करनी है तो आधा घंटा सफिशिएंट है। आधे घंटे से ऊपर क्या हुआ, हम इफेक्टिव तो बन जाएंगे बट एफिशिएंट नहीं रहेंगे, ठीक है। तो डेली मिनिमम और मैक्सिमम 45 मिनट, इससे ज़्यादा का टाइम नहीं देना है आपको। तो ये आपको इंश्योर करना होगा, आपको टाइम टेबल बनाना होगा, ठीक है ना। तो देखिए मैनेजमेंट ऑफ वर्क का मीनिंग देखते हैं। मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट एक्सप्लेन्स टोटल वर्क टू बी डन टू अचीव द टारगेट्स। जैसे ट्रेडिंग बिजनेस है, हॉस्पिटल है या अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन है, तो मैनेजमेंट उनको बताता है कि आपको टोटल कितना काम करना है कि आपके टारगेट अचीव हो जाएं, जो आपने टारगेट स्टार्टिंग में रखे थे वो अचीव हो जाएं। तो टोटल काम बता देता है ये। आइए आगे बढ़ते हैं। मैनेजमेंट ऑफ वर्क के बाद हेडिंग डालेंगे मल्टी डायमेंशनल में ही बी, मैनेजमेंट ऑफ पीपल। भले ही आज के समय में बहुत सारे काम मशीनों से हो जाते हैं, लेकिन फिर भी ह्यूमंस की ज़रूरत, स्टाफ की ज़रूरत अभी भी उनसे ज़्यादा है। इनफैक्ट मशीनों का सही इस्तेमाल, एफिशिएंट इस्तेमाल तो स्टाफ ही करेगा, ठीक है ना। मशीन्स हमारे पास एक से एक बढ़िया हैं, लेकिन अगर स्टाफ ठीक नहीं है, इनएफिशिएंट है, तब भी हमारे टारगेट अचीव नहीं हो पाएंगे। तो लोगों से काम करवाना, मैनेजमेंट ऑफ पीपल, ये भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। जैसे आप देख सकते हैं, जैसे घर में कोई मिस्त्री हैं, मिस्त्री काम पे लगे हुए हैं, तो उनके साथ पूरा लगभग ज़्यादातर केसेस में मैंने यही सुना है, मेरा भी खुद का यही एक्सपीरियंस है। ऐसा नहीं होता कि हमने ठेके पे काम दे दिया या उनके भरोसे छोड़ दिया तो काम आपका हो ही जाएगा अच्छा। उनको आपको पूरा उनके वर्क को मॉनिटर करना पड़ेगा, सुपरवाइज करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि कहीं कोई काम खराब नहीं हो जाए। हलवाइयों के केस में भी यही होता है, ठीक है ना। आप सारे इकोनॉमिक रिसोर्सेज, यानी कि सारे रिसोर्सेज उनको दे दीजिए, वुड दे दीजिए, ये प्लाई माइका सब दे दीजिए। तो हलवाई के केस में सारा सामान प्रोवाइड कर दीजिए, लेकिन जब तक आप मैनेजमेंट ऑफ पीपल नहीं करेंगे, यानी कि जब तक उनसे काम नहीं करवाएंगे तो काम शायद होगा नहीं। फिर आपकी जो एसेट्स हैं, बिजनेस के केस में जो एसेट्स हैं, फिर उनका ठीक से इस्तेमाल नहीं हो पाएगा। इसको दूसरे एंगल से समझें कि एसेट से ज़्यादा कीमती ये ह्यूमन कैपिटल ही है। ह्यूमन कैपिटल आर द रियल एसेट्स ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। कहीं कहीं क्या होता है कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में रिसोर्सेज कम है, मशीन्स कम है, टेक्नोलॉजी अभी बैकवर्ड स्टेज में है, लेकिन अगर वहाँ का स्टाफ अच्छा होता है तो भी वो अच्छा प्रॉफिट गेन कर लेता है, ठीक ना। तो ह्यूमन कैपिटल इज द रियल एसेट्स ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक ना। तो उनसे काम करवाना भी बहुत ज़रूरी है। देखिए इसका मीनिंग देखते हैं। मैनेजमेंट ऑफ पीपल, देखिए मैनेजमेंट मेक्स एम्प्लॉयज टू वर्क। मैनेजमेंट एम्प्लॉय से काम करवाता है, काम करवाएगा डायरेक्टिंग के थ्रू, स्टाफिंग के थ्रू, ठीक है ना, टू अचीव द गोल्स, ताकि टारगेट अचीव हो जाए, ठीक है ना। दिस इज डन, और ये कैसे होता है, दिस इज डन बाय मेकिंग देयर स्ट्रेंथ इफेक्टिव एंड वीकनेस इररेलेवेंट। यानी कि जिस काम में उनकी स्ट्रेंथ है, या इसको ऐसे कह सकते हैं, जिस काम में वो एक्सपर्ट है या एफिशिएंट है, उनको उसी काम में लगा देना, ठीक है ना। जैसे कोई टीचर सपोज केमिस्ट्री अच्छा जानते हैं तो उनसे केमिस्ट्री पढ़वाई जाए, ना कि कंप्यूटर पढ़वाई जाए, ठीक है ना। तो उनकी वीकनेस क्या है, कंप्यूटर, स्ट्रेंथ क्या है, उनका खुद का सब्जेक्ट। वही तरीका है, ठीक है ना। ऐसा करके हम अपने फर्म के गोल को अचीव कर सकते हैं। टाटा का मैं जो एग्जाम्पल दे रहा था, एक खासियत और थी इनकी, लोगों से काम करवाना। मतलब they believed the satisfied workers can help us to achieve our targets. satisfied workers अगर होंगे तो फिर हमारे टारगेट को अचीव करने में काफ़ी हद तक हमारी मदद कर सकते हैं। ये प्रोविडेंट फंड, ग्रेच्युटी, जब इनके कानून नहीं भी बने थे उससे पहले से ये वर्कर्स को देते थे, एम्प्लॉयज का पूरा पूरा ख्याल रखते थे, उनको मोटिवेट करते थे। ऐसा नहीं था कि 2 दिन नहीं आया तो उसकी सैलरी काट ली, ऐसा नहीं करते थे। ग्रेच्युटी शायद आप पहली बार सुन रहे हो, प्रोविडेंट फंड आपने
इक्का दुक्का बार सुन लिया हुआ, इनके बारे में मैं जल्दी जल्दी से बता देता हूँ। प्रोविडेंट फंड क्या होता है, हर महीने आपकी सैलरी में से जो बॉस आपके पैसे काटते चले जाते हैं। पैसे काटने का मतलब ये नहीं है कि जैसे आपकी सैलरी 1 लाख रुपए फिक्स हुई है और वो 5,000 रुपये काट रहे हैं, तो काटने का मतलब ये नहीं है कि वो पैसा कट गया, मतलब बैड डेट्स हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब आप रिटायर हो जाएंगे, जब आप काम करने लायक नहीं बचेंगे, तब वो पैसा इकट्ठा हो करके मतलब एक साथ आपको पेमेंट कर दिया जाएगा। प्रोविडेंट फंड ये होता है। और ग्रेच्युटी क्या होती है, ग्रेच्युटी गिफ्ट का लीगल नेम है सिंपल लैंग्वेज में, कि जैसे एम्प्लॉयज़ 15-20 साल तक, मतलब बॉस कहता है कि आपने 20-25 साल तक हमारी सेवा करी है ना, और काफ़ी अच्छे से आपने चीज़ों को मैनेज करने में हमारी हेल्प करी है, तो ये लीजिए 25 लाख रुपए का चेक एज अ गिफ्ट, या वर्ल्ड टूर का पैकेज थमा दिया, या कुछ और कंसिडर कर लिया उसके लिए। ये होती है ग्रेच्युटी। अब तो खैर ये लीगल बन चुके हैं, ठीक है ना, लीगल बन चुके हैं ये ग्रेच्युटी, प्रोविडेंट फंड। लेकिन इनके लीगल बनने से बहुत पहले से ही ये टाटा कंपनी जो है अपने एम्प्लॉयज़ को प्रोवाइड कर रही थी, ठीक है ना। क्यों प्रोवाइड कर रही थी, क्योंकि इन सब इंसेंटिव से, ठीक है ना, एम्प्लॉयज़ एनकरेज होंगे और अच्छा काम करने के लिए, ठीक है ना। तो उनका मैनेजमेंट ऑफ पीपल कुछ इस तरीके से था, लोगों से काम करवाने का तरीका कुछ इस तरीके से था, ठीक है ना। और लोगों से काम करवाना बहुत ज़रूरी है। भले अगर आप लोगों को, एम्प्लॉयज़ को अच्छे से मोटिवेट कर लेंगे, तो कम एसेट्स होने के बाद भी आप अच्छा प्रॉफिट गेन कर सकते हैं, अपने टारगेट और बेहतर अचीव कर पाएंगे, अगर आप सेटिस्फाइड वर्कर्स अगर आपके यहाँ हैं तो, ठीक है ना। ये है मैनेजमेंट ऑफ पीपल, लोगों से काम करवाना। मल्टी डायमेंशनल में एक और है मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन, ऑपरेशन का मतलब एक्टिविटीज या फंक्शंस कह लीजिए, फंक्शंस कह लीजिए या एक्टिविटीज कह लीजिए। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में तमाम काम हो रहे होते हैं, मैंने कुछ एग्जांपल ले लिए हैं, इससे और ज़्यादा भी काम हो सकते हैं या इससे कम काम भी हो सकते हैं। जैसे मार्केटिंग है, प्रोडक्शन है, सेल्स है, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट, और भी तमाम काम हो सकते हैं। जैसे हमने समझा था परचेज डिपार्टमेंट भी हमने एक लिया था, यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं परचेज डिपार्टमेंट भी एक ऐड कर सकते हैं, और भी डिपार्टमेंट ऐड कर सकते हैं या इसमें से हटा सकते हैं। तो मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशंस का मतलब ये होता है कि ऑर्गेनाइजेशन में तमाम तरीके के ऑपरेशंस हो रहे हैं, तमाम तरीके की एक्टिविटीज़ हो रही हैं, तो इन सब में तालमेल बिठाना, इन सब में यूनिटी लाना, इन सब में कॉन्फ्लिक्ट ना होने देना, ये होता है मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन, ठीक है। आइए इसका मीनिंग देखते हैं। देखिए, मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन, टू अचीव द गोल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन many operations like purchase, sales, marketing are conducted। टारगेट्स को अचीव करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन तमाम तरीके के फंक्शन करते हैं, करने ही पड़ेंगे। सो मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशंस आर कनेक्टेड विद बोथ मैनेजमेंट ऑफ वर्क एंड मैनेजमेंट ऑफ पीपल। तो ये दोनों से ही कनेक्टेड है। काम को, वर्क का मतलब डिफरेंट जो फंक्शंस हो रहे हैं, डिफरेंट जो वर्क हो रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन, उनका भी मैनेजमेंट करना है, और जो लोग इनको करेंगे, जो इन डिपार्टमेंट्स के हेड होंगे, परचेज के, सेल्स के, मार्केटिंग के, उनसे भी काम निकलवाना है, ठीक है ना। तो ये होता है मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन, ठीक है। क्लियर है हमको? आइए सारे फीचर्स एक एक करके रिवाइज कर लेते हैं। देखिए अब तक हमने कौन कौन से फीचर पढ़ लिए हैं, ये वाले। आइए एक एक करके इनको जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला फंक्शन था मैनेजमेंट का गोल ओरिएंटेड। गोल ओरिएंटेड का मतलब क्या था कि मैनेजमेंट यूनाइट्स द डिफरेंट एक्शंस ऑफ डिफरेंट एम्प्लॉइज सो दैट द टारगेट ऑफ द फर्म कैन बी अचीव्ड, मे बी अचीव्ड, ठीक है ना। सेकंड था ऑल परवेसिव। ऑल परवेसिव का मतलब द एग्जिस्टेंस ऑफ मैनेजमेंट इज एवरीवेयर। इट एग्जिस्ट नॉट ओनली इन इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन बट इट ऑल्सो एग्जिस्ट in political sectors and in social sectors, and management activities are also performed at all levels। सभी जगह मैनेजमेंट का काम होता है। ऑल परवेसिव इसलिए है ये क्योंकि सब जगह होता है,
सोशल घर में भी होता है, हम और आप भी प्लानिंग करते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है कंटिन्यूस, लगातार चलने वाला फंक्शन है। ऐसा नहीं है कि मैनेजर केवल टारगेट सेट करके फ्यूचर के लिए बैठ जाए, उन्हें और भी काम करने पड़ेंगे। जो टारगेट अचीव किया है, जो टारगेट सेट किया है, तो वो टारगेट को अचीव करने के लिए रिक्वायर्ड रिसोर्सेस इन्हीं को अरेंज करवाने हैं, ठीक है ना। स्टाफ अगर कोई नया आता है तो उसको कौन से प्लेस पे काम करवाना है, उसका प्लेसमेंट भी इन्हीं को ही करना है, ठीक है ना। और कभी वो उस काम में बिजी रहते हैं, जैसे स्टाफ की कोई शिकायत है, ठीक है ना, तो उसको भी एड्रेस करना है। इतना ही नहीं, स्टाफ को मोटिवेट भी करना है, इंस्ट्रक्शंस भी देने हैं, सुपरवाइज भी करना है, ठीक है ना, उनको डायरेक्शन भी देनी है। और इसके अलावा उनके काम को चेक भी करना है कि इन्होंने जो काम करके दिया है वो पूरा किया है कि नहीं किया है, और नहीं किया तो कितना अंतर रह गया, और जो अंतर है फिर उसके लिए समझाना है उनको, ठीक है ना। तो मैनेजमेंट जो है लगातार चलने वाली एक्टिविटी है। दैट्स वाई वी कॉल इट कंटिन्यूस। ये कंटिन्यूस लगातार चलती रहेगी। एज सुन एज द बिजनेस इज इनकॉर्पोरेटेड, द फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट एग्जिस्ट टिल इट्स वाइंड अप। जैसे ही बिजनेस इनकॉर्पोरेट हो गया, जैसे ही बिजनेस एग्जिस्टेंस में आ गया, मैनेजमेंट के फंक्शन चलते रहेंगे जब तक कि बिजनेस खत्म नहीं हो जाए, ठीक है ना। नेक्स्ट फीचर हमने क्या सीखा, ग्रुप एक्टिविटी। ग्रुप एक्टिविटी मीन्स द गोल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैन बी अचीव ओनली इफ देयर इज टीम वर्क अमंग द एम्प्लॉइज। जब तक उनके बीच में टीम वर्क नहीं है तो मैनेजमेंट के ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हो सकते, ठीक है ना। नेक्स्ट फीचर था डायनामिक। मैनेजमेंट इंश्योर्स दैट द बिजनेस एडॉप्ट्स इटसेल्फ अकॉर्डिंग टू द चेंजिंग एनवायरनमेंट। देखिए, हमारा इंटरनल एनवायरनमेंट में तो हमारा कंट्रोल है, लेकिन एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में हमारा कंट्रोल नहीं है। और जब तक हम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग खुद को अपडेट नहीं करेंगे, खुद को अपग्रेड नहीं करेंगे, तो हम लॉन्ग रन तक मार्केट में नहीं टिक पाएंगे। हमने इसमें एग्जाम्पल देखा था मैकडोनल्ड का, वो लगातार अपने आप को अपडेट करते रहते हैं, नए नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करते रहते हैं ताकि मार्केट में वो टिके रहें, ठीक है ना। और जैसे नोकिया का विंडोज़ फ़ोन था, ठीक है ना, या आपका याहू था, ये मार्केट में अब क्यों नहीं है? क्योंकि ये चेंजिंग एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग खुद को चेंज नहीं कर सके। तो डायनामिक होना बहुत ज़रूरी है, डायनामिक। नेक्स्ट इज इंटेंजिबल, ये तो सिंपल है, ठीक है। मैनेजमेंट कैन नॉट बी सीन और टच्ड, इट्स प्रेजेंस इज फेल्ट व्हेन द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन आर अचीव्ड। जब लगता है कि प्रॉफिट हमारे ज़्यादा हो रहे हैं तो उसका मतलब इस वाली कंपनी का मैनेजमेंट अच्छा है, ठीक है ना। तो इंटेंजिबल है ये। नेक्स्ट इज मल्टी डायमेंशनल, आखिरी फीचर। मल्टी डायमेंशनल में हमने 3 देखे थे, मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट ऑफ पीपल और मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। मैनेजमेंट ऑफ वर्क में क्या था? मैनेजमेंट टेल्स अस दैट हाउ मच वर्क इज टू बी डन टू अचीव द टारगेट्स। मैनेजमेंट ये बताता था कि हमें टोटल कितना काम करना है कि ताकि हमारे टारगेट्स अचीव हो जाए, ठीक ना। अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट गुड्स या सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं, तो मैनेजमेंट ये बताता था कि आपको कितना गुड्स प्रोवाइड करना है, कितनी सर्विस प्रोवाइड करनी है कि आपका वो डिज़ायर्ड गोल अचीव हो जाए। और मैनेजमेंट ऑफ पीपल, लोगों से काम करवाना, गेटिंग थिंग्स डन फ्रॉम द एम्प्लॉइज इज स्टिल अ चैलेंजिंग टास्क, ठीक ना। कभी कभी तो ये होता है कि आप कम करवा ही नहीं सकते, कहने का आपने बिल्कुल सही तरीके से कहा लेकिन वो गलत तरीके में मान गया उसको, ठीक है ना। तो उनसे काम करवाना ही बहुत ज़रूरी है, और काम नहीं करवाएंगे, ठीक है ना, काम नहीं करवाएंगे तो फिर गोल्स हमारे अचीव नहीं हो पाएंगे। भले हमारे पास चाहे जितना मैकेनाइजेशन हो, चाहे जितनी मशीन्स हो, जब तक लोग अच्छे नहीं हैं, जब तक लोगों से काम करवाना हम नहीं जानते, तब तक मैनेजमेंट के गोल्स या कह लीजिए ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स अचीव नहीं हो पाएंगे, ठीक ना। और एक और था मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशंस। हर ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं, बहुत सारी एक्टिविटीज़, परचेज की, सेल्स की, फाइनेंस की, ह्यूमन रिसोर्स की, ठीक है, सारी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। तो मैनेजमेंट बाइंड्स ऑल दीज एक्टिविटीज़, ठीक है, थ्रू मैनेजमेंट ऑफ वर्क एंड मैनेजमेंट ऑफ पीपल, ठीक है ना। ये तमाम फीचर्स हो गए।
इनको हमने रिवाइज भी कर लिया है। अब आप लोगों को क्वेश्चंस के लिए तैयार हो जाना चाहिए, ठीक है ना? रेडी हैं आप लोग? ठीक है, देखिए जहां तक हमने पढ़ा है अभी तक, हमने क्या पढ़ा है? मैनेजमेंट का मीनिंग, इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी, प्रोसेस ऑफ मैनेजमेंट के फीचर्स। उसी में से आपका ये सेल्फ असेसमेंट है। देखते हैं अब तक हमने क्या क्या सीखा है। देखिए, आइडेंटिफाई द फीचर ऑफ मैनेजमेंट। 2 पॉइंट्स दे रखे हैं, इसमें हमें बताना है कि जो हमने 7 फीचर पढ़े हैं उनमें से कौन से फीचर की बात हो रही है, ठीक है ना? बड़े ध्यान से देखेंगे और अगर आपने आंसर निकाल लिया है तो उसको कॉपी में नोट कर लीजिए और देखिए भी क्रॉस चेक करिएगा कि आपका आंसर सही है या नहीं। देखिए, द नीड ऑफ मैनेजमेंट इज इक्वली फेल्ट बोथ इन अ हॉस्पिटल एंड टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर इन द कंट्री ड्यूरिंग कोविड-19। मैनेजमेंट की जरूरत दोनों तरीके से देखी गई कोविड-19 में, हॉस्पिटल्स में भी देखी गई और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन में भी देखी गई, लॉ एंड ऑर्डर में भी देखी गई, वहाँ पे भी मैनेजमेंट था, ठीक है ना? कि स्लॉट्स बने हुए थे ना कि आज इतने लोगों को वैक्सीन लगेगी, 20-25 का स्लॉट हुआ करता था, 10-15 लोग होते थे तो मना कर दिया करते थे कि नहीं वैक्सीन नहीं लगेगी। तो इसमें कौन सा फीचर है? फीचर्स की लिस्ट आप सामने रखिए, उससे क्लियर होगा। देखिए यहां पे जो फीचर है वो है ऑल परवेसिव का। मैनेजमेंट जो ऑल परवेसिव है, सब जगह है, कि देखिए हॉस्पिटल में भी है और लॉ एंड ऑर्डर में भी है, सब जगह मैनेजमेंट की जरूरत है। इसका आंसर क्या है? ऑल परवेसिव। सेकंड वाले सेंटेंस से मैनेजमेंट का फीचर पहचानने की कोशिश करते हैं। मैनेजमेंट कैन नॉट बी सीन और टच्ड। मैनेजमेंट को ना तो देख सकते हैं ना टच कर सकते हैं। इसमें कौन सा फीचर रिफ्लेक्ट हो रहा है? वो हो रहा है इंटेंजिबल। इंटेंजिबल वाला फीचर रिफ्लेक्ट हो रहा है। बस मैनेजमेंट की प्रेजेंस की फीलिंग तब होती थी जब ऑर्गेनाइजेशन के टारगेट अचीव हो जाते थे, ठीक है ना? आइए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। एक क्वेश्चन और है, ये रहा। डैश इन मैनेजमेंट मीन्स टू कंप्लीट द टास्क करेक्टली विद मिनिमम कॉस्ट। काम को ठीक करना और काम को कम कॉस्ट में करना, उसको हम क्या कहते थे? ये फीचर में नहीं है, तो अलग क्वेश्चन है। उसको हम कहते थे एफिशिएंसी। इफेक्टिवनेस का मतलब तो ये था कि काम को टाइम पे कर देना, खाना पूर्ति सी कर देना, मतलब काम हो गया बस। अब वो एफिशिएंट है कि नहीं है वो तो चेक करके पता चलेगा, ठीक है? तो इफेक्टिवनेस का मीनिंग मैं आपको दोबारा याद दिला देता हूं। एफिशिएंट वर्ड का मीनिंग तो इस क्वेश्चन के जरिए हमने दोबारा रिवाइज कर लिया है। इफेक्टिव को रिवाइज कर लेते हैं। वो था कंप्लीटिंग द टास्क ऑन टाइम, काम को टाइम पे कर देना, वो था इफेक्टिवनेस। और एफिशिएंसी क्या थी? काम को कम कॉस्ट में करना, कम इनपुट में करना। रिसोर्सेज हमारे पास लिमिटेड हैं, अगर हमें प्रॉफिट कमाना है, ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है तो हमें एफिशिएंट बनना ही पड़ेगा, ठीक है ना? यानी कि अगर हमें मार्क्स अच्छे गेन करने हैं तो हमें एफिशिएंट यानी कि चीज़ों को अच्छे से सीखना पड़ेगा, ठीक है ना? तो ये टेस्ट आपका हो गया। सारे क्वेश्चन आपने सही करे। नेक्स्ट वीडियो में अब सीखेंगे हम ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस। आज के वीडियो में नहीं, नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो में हमने क्या सीखा? जो रिमेनिंग हमारे फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट बचे थे, मल्टी डायमेंशनल, इंटेंजिबल, इन सबको हमने सीखा और जो हमने सीखा उसका हमने टेस्ट भी ले लिया, ठीक है? ओके बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।